Hi guys, good evening. Hope all is well with all of you. मज़र here again. 3 दिन से शारजा में खाली बारिश ही बारिश है भैया, बारिश है, खाली पानी और कुछ नहीं। लगातार शारजा में बारिश हो रही है, रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। बारिश के साथ साथ बहुत ज़्यादा ही ठंडी पड़ रही है यहाँ पर, और बारिश की वजह से यहाँ पे पानी का जमाव भी बहुत ज़्यादा हो रहा है रोड पर, क्योंकि यहाँ पर पानी का एग्जिट का सिस्टम अभी तक सही नहीं हुआ है। शारजा और पूरा यूएई पानी से तरबतर है। इतनी बारिश हो गई है कि ठंडी भी बहुत ज़्यादा पड़ गई है, और बारिश की वजह से चारों तरफ पानी ही पानी, जैसे कि घर बहुत ज़्यादा देखा कितना पानी गिर गया। बारिश हुई है यहाँ पर शारजा और यूएई, पूरे यूएई में बेपनाह बारिश हो गई, बेपनाह, न जाने क्या हुआ। इतनी बारिश है कि पूरा शारजा और पूरा यूएई तरबतर है बारिश से। चारों तरफ पानी ही पानी। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, तो घर पहुंच चुका हूँ, लिफ्ट में आ चुका हूँ, बारिश से बच गया हूँ। कई लोगों की गाड़ी भी इस बारिश में यहाँ ख़राब हो जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के रहम करम से पहुँच चुका हूँ। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय।